असलामुअलैकुम दोस्तों, तुसी देख रहे हो किसान पाकिस्तान यूट्यूब एंड फेसबुक पेज। दोस्तों, सैग्रो उर्सस 3512 60 हॉर्स पावर टर्बो इंजन तो बाद 4512 जनाब अपने सामने आ गया जी। उर्सस ट्रैक्टर 4512 265 वाले इंजन विच शेप थोड़े सामने है और इंशाअल्लाह बहुत जल्द इस ट्रैक्टर का मुकम्मल रिव्यू भी करांगे आपां। और ये ट्रैक्टर फिल वक्त मैं थानू दिखा रही हाँ कि कंपनी ये ट्रैक्टर भी तैयार कर रही है और इंशाअल्लाह बहुत जल्द ये ट्रैक्टर 4512 भी मार्केट दे विच मौजूद होगा। उस तो बाद बेलारस इंजन विच 3512 बेलारस इंजन विच हिस्सा मैसी का ये जनाब 3512 और हिट 3512 यह मॉडल चल रही है जनाब टर्बो इंजन 60 और इनकी कामयाबी के बाद हम 4512 इंशाअल्लाह बहुत जल्द मार्केट में जा रही है। रिव्यू भी देवांगे इंशाअल्लाह, कीमतां भी दसांगे ट्रैक्टरां दीयां। एक यह शेप है जनाब 3512 दी और ये बड़ी पुरानी शेप है, लेकिन जी हुण वाली शेप है 4512 है वो और माशाअल्लाह वो शेप जी है बहुत ही प्यारी है। यह हैगी जनाब बेलारस के इंजन विच बेलारस इंजन विच 3512 तो इस तरीके ये ट्रैक्टर इंशाअल्लाह बहुत अच्छे चल रहे हैं और इंशाअल्लाह जल्द ही मैं इन्हों का थानू रिव्यू देवांगा। मैं चाह के दोस्तों दिखा देवां कि किहड़े किहड़े ट्रैक्टर उर्सस कंपनी बना रही है।